दोस्तों सब्सक्राइब करें आर एस ट्रिप चैनल को और इस बेल आइकन को दबाइए। हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शुभजीत। आज आपको एक ऐसी ऐप के बारे में बताना चाहता हूं जो बहुत ही अच्छा वॉलपेपर और रिंगटोन एक ऐप के थ्रू आप पा सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड, देर किस बात की। प्ले स्टोर को ओपन किया, उसके बाद सर्च ऑप्शन में जाइए। इसमें टाइप कीजिए ZEDGE। ये देखिए पहले नंबर पे आ गया रिंगटोन वॉलपेपर। तो इसको ओपन किया तो मेरा पहले से ही डाउनलोड किया था। तो अब आप देख सकते हैं इसका रेटिंग कितने है। 4.6 का रेटिंग है। बहुत ही अच्छा वॉलपेपर एंड रिंगटोन का ऐप है। HD टाइप का वॉलपेपर देते हैं। इसमें देख सकते हैं अच्छा सा कमेंट किया है। तो इसको ओपन करते हैं आप। तो लोडिंग हो रहा है जो वॉलपेपर का देखिए फुल HD टाइप का ये वॉलपेपर आप पा सकते हैं। फुल HD टाइप देखिए एप्पल का वॉलपेपर बहुत ही अच्छा वॉलपेपर है। इधर सभी फुल HD टाइप का है। तो इसको बैक करके इधर डिस्कवर पर जा सकते हैं। इधर देखिए किस टाइप का वॉलपेपर इधर आप पा सकते हैं। एनिमल टाइप, लोगोस टाइप, बॉलीवुड टाइप, बहुत टाइप डिज़ाइन, एंटरटेनमेंट, ड्राइंग, फनी, गेम्स, बहुत टाइप का आप वॉलपेपर इस ऐप से आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो वॉलपेपर सेट करने के लिए डायरेक्ट आप इधर से ही वॉलपेपर को सेट कर सकते हैं। तो मैंने वॉलपेपर को क्लिक किया। ये जो बटन दिख रहे हैं, ये जो बटन, इस बटन को क्लिक कीजिए। मेरा नेट बहुत स्लो चल रहा है इसलिए आने में देर हो रही है। और ये HD टाइप का वॉलपेपर है। ये एप्पल का ही ले लेते हैं। तो इस बटन को क्लिक किया, देखिए सेट, और वो इधर जो दे रहा है क्रॉप। तो मैं इधर से डायरेक्ट सेट कर सकता हूँ। तो मेरा जो वॉलपेपर है वो सेट हो गया। आप देख सकते हैं, इधर देखिए मेरा वॉलपेपर सेट हो गया है। तो मैं फिर ऐप में जा रहा हूँ। देखिए कितने सारे तो क्लिक करके व्यू कर सकते हैं। अब बटन क्लिक कीजिए, इधर नीचे क्लिक कीजिए लाइव वॉलपेपर। इधर से भी आप बहुत अच्छा लाइव वॉलपेपर डाउनलोड कर सकते हैं। इधर ऑप्शन है पॉपुलर वाला, बहुत ही अच्छा ऐप है। तो इस बार देखिए नोटिफिकेशन है। तो नोटिफिकेशन पे मैंने क्लिक किया तो आपका नोटिफिकेशन जो भी, इस पर क्लिक करने से डायरेक्ट आपके सामने आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसको क्लिक कीजिए।
सेम सिस्टम। इधर से डायरेक्ट सेट कर सकते हैं, अलार्म सेट कर सकते हैं, रिंगटोन सेट कर सकते हैं, कॉन्टैक्ट में स्लिप करके आप सेट कर सकते हैं इधर से डायरेक्ट। बहुत ही अच्छा अच्छा रिंगटोन है, नोटिफिकेशन का साउंड है, तो देख सकते हैं। इधर रिंगटोन मैंने क्लिक किया, दिल दिया गला। तो अच्छा दोस्तों, नमस्कार। मैं ऐसे ऐसे बहुत ही अच्छा अच्छा ऐप और अच्छा अच्छा ट्रिप आपके सामने ले आऊँगा।